वक्त अपना है, चाहे तो सोने में गुजार लो, चाहे तो सोना बना लो। हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं मुदस्सिर मलिक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल टेक्निकल मलिक। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्राइवेट डीएनएस चेंजर के बारे में। दोस्तों, लास्ट वीडियो मैंने अपलोड की थी कि आप वॉइस ग्लिच जो है अपनी पबजी मोबाइल का कैसे दूर कर सकते हैं। उसमें काफ़ी अच्छा रिस्पांस आया आपका, काफ़ी अच्छे कमेंट आए, काफ़ी लाइक किए, काफ़ी लोगों ने उसको शेयर किया और काफ़ी लोगों ने अप्रिशिएट किया कि बहुत अच्छी वीडियो है। लेकिन कुछ हमारे दोस्त हैं, उन्होंने कमेंट किया कि हमारे मोबाइल में प्राइवेट डीएनएस का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो हमें क्या करना चाहिए। तो उनके लिए ये वीडियो आप पूरी देख लीजिए। इसमें आपको पता चलेगा कि अगर आपके मोबाइल में प्राइवेट डीएनएस का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपने क्या करना है। जिनके मोबाइल में प्राइवेट डीएनएस है और कहाँ पर है वो मैं आपको फिर से बता रहा हूँ। अगर आपको नहीं पता चल रहा है तो आप मेरी लास्ट वीडियो में जाइए, वहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि कैसे आपको प्राइवेट डीएनएस का ऑप्शन जो है मिल जाएगा और कैसे आप उसको यूज़ करके अपने वॉइस ग्लिच को दूर कर सकते हैं। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं उन पबजी प्लेयर्स के बारे में जिनके मोबाइल में डीएनएस का ऑप्शन नहीं आ रहा है, वो बिल्कुल भी वहाँ पर उनको नहीं शो हो रहा है और उनके मोबाइल में है ही नहीं वो ऑप्शन। तो उन्होंने क्या करना है वो आप देख लीजिए। तो जिनके मोबाइल में प्राइवेट डीएनएस का ऑप्शन नहीं है उन्होंने प्ले स्टोर पे जाना है और प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपने यहाँ पर सर्च करना है डीएनएस चेंजर। डीएनएस चेंजर टाइप करने के बाद इसको सर्च करना है तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ जाएगा डीएनएस चेंजर करके। तो यहाँ पर इसको आपने इंस्टॉल कर देना है। तो अब ये इंस्टॉल हो जाएगा। काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है यहाँ पर, ये तो थोड़ा टाइम ले रहा है। 9.23 MB की एप्लीकेशन है और इसकी रेटिंग देखी जाए तो 4.5 की रेटिंग है। काफ़ी अच्छी रेटिंग है इसकी। तो ये इंस्टॉल हो रही है। तो पहले मैं इसको ऑफ़ कर देता हूँ अपने मोबाइल पे। डीएनएस चेंजर प्राइवेट डीएनएस, तो इसको हम ऑफ़ कर लेते हैं। ऑफ़ करने के बाद हमने अभी जो डाउनलोड किया था डीएनएस चेंजर करके, इसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस जो है आ जाएगा। तो यहाँ पर इसको आपने क्लिक कर देना है और यहाँ पर इसको आपने एक्सेप्ट कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू एज फ्री पे आपने क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, इसको सिंपली स्टार्ट कर देना है। गॉट इट करके इसको स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद इसको ओके कर देना है। आपका जो है प्राइवेट डीएनएस चेंजर जो है कनेक्ट हो चुका है। तो आप इजीली तरीके से आप जो है पबजी खेल सकते हैं। हमें बताते हैं वो। फिलहाल हम गेम खोलते हैं अपनी, यहाँ पर ट्राई करते हैं कि वॉइस जा रही है या नहीं जा रही है, क्योंकि यही वो मोबाइल है जिस पे हमने पहले ट्राई किया था प्राइवेट डीएनएस का। इस पर भी आवाज़ नहीं आ रही थी, वो 100% वर्किंग हो गया। इस पर जो है वॉइस आ गई थी। तो जिनके मोबाइल में जो प्राइवेट डीएनएस का ऑप्शन नहीं आ रहा है उनके लिए जो एप्लीकेशन डाउनलोड कर दी है हमने। तो ये भी इसमें हम चेक करेंगे, लाइव चेक कर रहे हैं आपके सामने। थोड़ा खुल जाए, टीडीएम लगाते हैं। थोड़ा नेटवर्क का इश्यू है इसलिए। अभी यहाँ पर माइक हमारी ऑफ है तो इसको हम ऑन कर देते हैं। ऑन करने के बाद आप देख लीजिए हमारी माइक के सामने जो है, देखो मेरा नाम 3rd नंबर पे है और यहाँ पर हमारी माइक जो है ब्लिंक कर रही है ऊपर नीचे। हम बात करने की कोशिश करेंगे अपने दोस्त के साथ। हेलो भाई, हेलो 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 हेलो, आवाज़ आ रही है आपको? हेलो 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 हेलो। तो नंबर 4 की आवाज़ मुझे आ रही है लेकिन ये मुझसे बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि अननोन प्लेयर है। हेलो, हाँ भाई कैसे हो? हेलो भाई, क्या हाल चाल आपके? हेलो हेलो हेलो, एनिमी टीम हेलो। बस दोस्तों, मैं आपको यही दिखाना चाहता था कि हमारी वॉइस जो जा रही है और इनकी भी हमें आ रही है। अब चाहे ये बात करे ना करे क्योंकि इनकी मर्ज़ी है यहाँ पर, तो हमारे साथ क्यों बात करे ये तो देखने वाली बात है, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये है कि ये प्राइवेट डीएनएस चेंजर एप्लीकेशन जो है वो 100% वर्किंग है, ये काम कर रही है हमारे लिए। तो इसको हम बंद कर देते हैं।
तो बस दोस्तों ये कुछ भी बताने वाला था इस वीडियो में। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को शेयर नहीं किया, लाइक नहीं किया, कमेंट नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, वो प्लीज़ कर दीजिए। आपके सपोर्ट की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है मुझे। तो मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। रखे ख्याल अपना और अपने अपनों का।